नमस्कार दोस्तों, आरएस डिजाइनर स्टिचिंग में आप सभी का स्वागत है। तो आज की वीडियो में हम ब्लाउज का बैक नेक डिजाइन बनाना बताएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब्सक्राइब के बगल में घंटी को भी जरूर दबाइएगा ताकि हमारे आने वाले वीडियो की अपडेट मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। पहले हम अस्तर पे इसे कट करेंगे। पहले हम देखिए साइज के हिसाब से डबल फोल्ड कर लेंगे और देखिए जो हम ब्लाउज बनाएंगे उसकी चेस्ट साइज 34 इंच है और इसकी तैयार लंबाई 12.5 इंच है और बोट नेक गले पर हमें बनाना है। तो देखिए तैयार लंबाई 12.5 इंच है तो 1 इंच हम ज़्यादा लेंगे। इस तरह देखिए 13.5 इंच का निशान बनाएंगे। शोल्डर इसका हम 7 इंच लेंगे, आर्म होल 7 इंच और 1 इंच पर यहाँ गोलाई देंगे। तो गले की चौड़ाई हम 4.5 इंच लेंगे। आप अपनी पसंद के हिसाब से इसे कम ज़्यादा ले सकते हो। 2 इंच इसकी जो हम ऊपर बोट गला बनाएंगे उसकी गहराई 2 इंच लेंगे। इस तरह देखिए हम इसे गोलाई दे देंगे। अब इसे हम कट कर लेंगे। जो हम नीचे गला बनाएंगे उसे हम बुकरम पे कट करेंगे। तो इस तरह देखिए हम इसे कपड़े पर रखते हुए कट कर लेंगे। तो इस तरह देखिए इसे कट कर लिया है। अब हमें नीचे का गला कट करना है। तो इस तरह देखिए हम बुकरम लेंगे, इसको इस तरह से डबल फोल्ड करेंगे। ऊपर से देखिए 1 इंच छोड़ते हुए ही 4.5 इंच का निशान बनाएंगे। गले की चौड़ाई ऊपर की 4.5 इंच थी तो इस तरह देखिए हम 4.5 इंच का निशान बना लेंगे और इस तरह इसको सीधा कर देंगे। तो 2 इंच देखिए हमारा ऊपर का गला हो गया है और 1 इंच हम बीच में गैप देंगे और जो हम नीचे गला रखेंगे तो इसे हम 7.5 इंच लेंगे। तो इस तरह देखिए हम बराबर दूरी पर निशान बना लेंगे। 3.5 इंच से 2 पॉइंट ज़्यादा लेंगे और इस तरह निशान बनाएंगे और इस साइड से भी देखिए ये 3.5 इंच से 2 पॉइंट ज़्यादा है। डिजाइन बनाएंगे, यहाँ पर 4 डिजाइन बनाएंगे तो वो हमारी बराबर ही होनी चाहिए। इस तरह देखिए हमें बनाना है। तो इस तरह हम डिजाइन को बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पर 1 इंच 2 पॉइंट इसकी चौड़ाई है और 1 इंच 2 पॉइंट यानी कि जो हम डिजाइन बनाएंगे वो हमारी बराबर ही होनी चाहिए, छोटी बड़ी नहीं होनी चाहिए। ये भी दोनों साइड से 1 इंच 2 पॉइंट पर होगा। इस तरह देखिए हमारे गले का शेप हुआ। अब हम इसे कट कर लेंगे। तो इस तरह से हम इसे कट कर लेंगे। तो इस तरह से देखिए हमने इसे कट कर लिया है। देखिए इस तरह अच्छे से कपड़े पर मिलाते हुए या तो आप इसे प्रेस करके कपड़े पर पेस्ट भी कर सकते हैं और इसे इस तरह रख के सिलाई भी लगा सकते हैं। तो पहले हम ऊपर का गला बना लेंगे। इसे देखिए हम पलट कर बना लेंगे। तो इस तरह कपड़े और अस्तर को अच्छे से मिलाते हुए सिलाई लगाएंगे। देखिए गले पर सिलाई लगा ली है। अब हम नीचे की साइड में भी सिलाई लगा लेंगे। उसके बाद हम इसे पलट लेंगे। देखिए नीचे की साइड में भी हमने सिलाई लगा दी है। देखिए हम गले पर कट लगा देंगे। इस तरह से देखिए इसे पलट लेंगे। पलटने के बाद देखिए हम गले पर सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह देखिए गले पर सिलाई लगा दी है। हमने पेस्ट नहीं किया है तो इस पर हम सिलाई लगाएंगे। तो इस तरह देखिए हमने सिलाई लगा दी है। अब बाहर के साइड के कपड़े पर भी मोड़ते हुए सिलाई लगा देंगे।
तो इस तरह देखिए हमने सिलाई लगा दी है। देखिए हम ब्लाउज के सेंटर पर भी निशान बनाएंगे और इस तरह देखिए इसको हमें अच्छे से मिलाते हुए रखना है। तो यहाँ पर देखिए हम 1 इंच छोड़ते हुए ही इसे रखेंगे। ये अच्छे से मिलाते हुए सिलाई लगाएंगे। तो इस तरह देखिए हमने सिलाई लगा ली है और इसे देखिए ब्लाउज की सीधी साइड में रखना है। अब इसे हम कट करेंगे। यहाँ से देखिए हमें अलग कर देना है। तो अब देखिए हम कट लगाएंगे। तो कट हम पूरे डिजाइन पे लगाएंगे। तो इस तरह देखिए हमने कट लगा दिया है। अब इसे पलटना है। तो देखिए यहाँ पर अच्छे से बनाते हुए पलटना है। पहले हम देखिए इसी तरह से सभी डिजाइनों को बना लेंगे। अब इसे इस तरह से अच्छे से निकालना है। तो इस तरह देखिए पलटने के बाद हम इसके ऊपर से सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह देखिए हमने सिलाई लगा दी है। अब देखिए इसे इस तरह से इन डिजाइनों को जोड़ना है। तो देखिए इसको हम हाथ से सिलाई लगाते हुए इसे जोड़ लेंगे। तो देखिए यहाँ पर थोड़ा सा ढीला ही रखना है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से हम थोड़ा सा ढीला ही रखेंगे। बिल्कुल इस तरह से टाइट से इसे बना देंगे तो ये अच्छे से बैठेगा नहीं, क्योंकि यहाँ पर सिलाई में भी जो कपड़ा गया है उसी हिसाब से इसे थोड़ा सा ढीला ही रखना है। हमने इसको जोड़ लिया है। तो देखिए थोड़ा सा ढीला ही रखते हुए जोड़ा है। तो इस तरह देखिए ये ब्लाउज का बॉर्डर है। तो इसी बॉर्डर के कपड़े से हम बटन बनाएंगे और यहाँ पर देखिए हमें लगाना है। तो आप देखिए यहाँ पर रेडीमेड बटन भी लगा सकते हो और बटन हम थोड़ी सी बड़ी लेंगे, इसलिए देखिए हमने बटन ली हुई है। तो इस तरह देखिए बटन बन गई है। अब देखिए यहाँ पर हम इस तरह से इसको लगा देंगे। तो अब देखिए हम ऊपर के गले पर इस तरह देखिए ब्लाउज का बॉर्डर लेंगे और उसे हमें लगाना है। तो इस तरह से देखिए हम इसको लगाएंगे। बॉर्डर बिल्कुल सीधा है और गला राउंड में है। तो पहले इस पर हम नीचे की साइड से सिलाई लगाएंगे। तो अब देखिए हम ऊपर की साइड पर सिलाई लगाएंगे।
तरह देखिए हमने ऊपर की साइड में भी सिलाई लगा दी है। देखिए बॉर्डर बिल्कुल अच्छे से बैठ गया है। तो देखिए नीचे की साइड में हमें इसे लगाना है। साड़ी में देखिए इसी तरह से धागे से रेड कलर से कढ़ाई दी गई है। तो इस तरह देखिए हम इसको लगा देंगे। देखिए हमने नीचे की साइड में डिजाइन बॉर्डर को लगाते हुए लेस लगा दिया है। अब हमें यही लेस गले पर भी लगाना है। तो देखिए जो हमने ब्लाउज का बॉर्डर लगाया है तो नीचे की साइड में हमें इस तरह से इसे लगाना है। तो इस तरह देखिए हमने गले पर भी लेस लगा दिया है। अब देखिए इस तरह से हम डिजाइन को कट करके लेंगे। देखिए जो हमने नीचे बॉर्डर लगाया है तो इसी से कपड़े से हमने ये डिजाइन कट की है। अब देखिए इसे यहाँ पर इस तरह से लगाना है। इस तरह देखिए हम इसको लगा देंगे। तो अब देखिए हमारा ये डिजाइन बन गया है। तो हमारा ये डिजाइन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।